गाड़ी में स्टार्टिंग एक नंबर है। गाड़ी स्टार्टिंग सही है। हाँ। खड़ा गाड़ी में पेस भी सही ले रहा है। मैं जैसे ही एक नंबर डाले और चलने का कोशिश किए तो पिकअप नहीं लेकर के गाड़ी बंद हो जा रहा है या एकदम गाड़ी घींच ही नहीं रहा। अच्छा, अभी रेस कर रहे हैं तो अपना आरपीएम अच्छे से उठ रहा है ना पूरा? जी अभी अच्छा सूट। 2000 आरपीएम तक बराबर जा रहा है ना? फंक्शन तो ओके दिखाई दे रहा है, इंजन भी ओके दिखाई दे रहा है। डीटीसी तो कुछ है नहीं, मैं सीधा जो है लाइव डेटा में चला जाता हूँ। जी नहीं बंद नहीं है, अभी ठीक चल रहा है। चल रहा है। जी तो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। आज की जो वीडियो है इसमें मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं किसी भी गाड़ी में अगर डीटीसी नहीं बन रही है लेकिन प्रॉब्लम है तो उसे कैसे डायग्नोस किया जाता है। इसके लिए मेरी एक लाइव क्लास में मैंने प्रॉब्लम सॉल्व करके टेक्नीशियंस को बताई थी ऑनलाइन में। तो वो जो प्रॉब्लम थी वो थी ह्युंडई में एक प्रॉब्लम आती है जिसमें ईसीएम के अंदर कोई फॉल्ट नहीं बनता है, लेकिन गाड़ी आइडल में तो बहुत सही तरीके से चल रही है, लेकिन जैसे ही गियर डाल के आगे बढ़ाते गाड़ी झटके लेकर बंद हो जाती है। अब इस प्रॉब्लम को बिना फॉल्ट के बिना चेक लाइट के कैसे डायग्नोस किया जाता है, एक्यूरेटली कैसे इसकी प्रॉब्लम सॉल्व की जाती है, वो आज जो है इस क्लास में आप लोगों को सीखने के लिए मिलेगा। एक चीज मैं आपको और बताता हूं, आप लोगों के बहुत सारे डाउट होते हैं कि सर ऑनलाइन में कैसे सीखने मिलेगा, प्रैक्टिकल बेस्ड ट्रेनिंग कैसे होगी। तो ये जो क्लास है वो मेरी ऑनलाइन की लाइव की क्लास ही है। एग्जैक्टली जो टेक्नीशियन हमसे ट्रेनिंग ले रहे थे उनको कैसे कनेक्ट करके उनकी प्रॉब्लम हमने कैसे सॉल्व की है वो इस क्लास में हमने दिखाया हुआ है। अब आप लोगों को क्या करना है, एक तो ट्रेनिंग को लास्ट तक देखिए, क्योंकि जब आप लास्ट तक देखेंगे तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि ऑनलाइन में हमारी क्लास कैसे चलती है और कैसे आपको बेनिफिट होता है उसका। एक चीज मैं आपको और बताता हूं, ये जो है ना ये सिर्फ एक तरीका है जो हम लोग अपनाते हैं ये आपको ट्रेनिंग देने के लिए। ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिसमें प्रैक्टिकल बेस हमारी वीडियो लेक्चर्स होते हैं जिसके जरिए आप लोग एक्यूरेटली समझ सकते हो कि गाड़ी में प्रॉब्लम कैसे आइडेंटिफाई करनी है। फ्यूज से रिले से लेकर कोडिंग प्रोग्रामिंग, आपके ईसीएम के फॉल्ट कैसे आइडेंटिफाई करने हैं, बीसीएम के फॉल्ट कैसे आइडेंटिफाई करने हैं, गाड़ी में जितने सिस्टम लगे उनका वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है, उनमें कॉमन प्रॉब्लम्स क्या आती है, डीटीसी ट्रबल शूटिंग, ये सारी जो ट्रेनिंग है वो ऑनलाइन में आपको किस तरीके से मिल सकती है, कैसे आपको फायदा होगा, आज की वीडियो में वो आप पूरी तरीके से समझ सकते हो। जी सर। अस्सलाम वालेकुम। मेरी आवाज जी आ रही। आप ही ने कनेक्ट किया हुआ है ना? जी ठीक है, चलिए। तो अभी ऑलमोस्ट लोग ज्वाइन हो ही गए हैं, मैं चालू कर देता हूँ। ज्वाइन हुए वो लोग बाद में रिकॉर्डिंग में देख सकते हैं। ठीक है। तो आई होप मेरी स्क्रीन जो है वो सबको दिखाई दे रही है। जी सर। ओके। तो ये जो है PS70 है, एक्स टूल का पुराना वाला इंटरफेस है। ठीक है ना? नए वाले इंटरफेस में थोड़ा सा अलग दिखाई देता है, बट ये पुराना वाला इंटरफेस है। तो यहाँ पे आपके ऑटोमेटिक स्कैन करने का है, यहाँ पे आपका डायग्नोसिस है, स्पेशल फंक्शन है, रिपोर्ट वगैरह, रिमोट कंट्रोल, ये सब यहाँ पर से होता है। ठीक है, हम लोग फिलहाल के लिए डायग्नोस के अंदर जाएंगे। ओके। गाड़ी हमारी ऑटोमेटिक डिटेक्शन कर लेते हैं। तो ये हमारी एक्सेंट गाड़ी है, 2015 का मॉडल है, 1.2 एमपीआई पेट्रोल गाड़ी है। ठीक है ना? देखिए, अभी बाकी सब लोगों के लिए यही देखिए, अगर आपको कोई मतलब मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, जो लोग नए भी अगर बैठे होंगे उन लोगों के लिए। तो ऑटोमेटिक स्कैन में आप पूरी गाड़ी को एक साथ स्कैन करते हो, यानी उसके अंदर सारे सिस्टम जो है वो एक साथ स्कैन होंगे। और सिस्टम सिलेक्शन में आप जाओगे तो यहाँ पे आपको एक एक मॉड्यूल आपको दिख जाएगा, जो भी आप मॉड्यूल सेलेक्ट करना चाहे वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है। ऑटोमेटिक स्कैन पे हम लोग क्लिक करेंगे, देखिए गाड़ी स्कैन होना शुरू हो गई है हमारी। अभी देखिए इंजन में कोई फॉल्ट है नहीं यहाँ पर। फैयाज फैयाज भाई, आपका क्या क्या प्रॉब्लम है, एक बार गाड़ी का बताइए। गाड़ी में स्टार्टिंग एक नंबर है। गाड़ी स्टार्टिंग सही है। खड़ा हाँ। गाड़ी में पेस भी सही ले रहा है। ओके। और चलने के समय में जैसे ही एक नंबर डाले और चलने का कोशिश किए तो पिकअप नहीं लेकर के गाड़ी बंद हो जा रहा है या एकदम गाड़ी घींच ही नहीं रहा। मतलब गाड़ी चलते चलते बंद हो जाती है, बरोबर है? नहीं चलते चलते बंद नहीं होती पिकअप। मतलब शुरू से ही पिकअप नहीं बनाती। मतलब आइडल में ठीक है, गियर में शिफ्ट करके जब चलाने लगते हैं तब वो पिकअप लॉस कर देती है, या तो बंद हो जाती है या फिर एकदम पूरा बुरी हालत में चलती है, बरोबर ना? हाँ हाँ। करेक्ट। ठीक है, देखिए अभी यहाँ पे हम लोगों ने हेल्थ रिपोर्ट निकाल लिया है। हेल्थ रिपोर्ट में जो है हमें बाकी के सारे फंक्शन तो ओके दिखाई दे रहे हैं, इंजन भी ओके दिखाई दे रहा है, बट एबीएस के अंदर हमको यहाँ पर फॉल्ट दिख रहा है। ठीक है, एबीएस का फॉल्ट है आपका व्हील स्पीड सेंसर रियर राइट ओपन शॉट। ठीक है।
ओपन जी सर्किट या फिर शॉर्ट बता रहा है। इसके बाद में एयरबैग के अंदर जो फॉल्ट दिख रहे हैं ये सारे एक्टिव में है। ये क्रैश डेटा जो है रजिस्टर्ड है इसके अंदर। क्रैश रिकॉर्डेड इन फर्स्ट स्टेज, ओनली फ्रंटल रिप्लेस, बैटरी वोल्टेज, वार्निंग लैंप, ये सब जो है ना, ये क्रैश होता है तो ये आ जाता है। तो ये अपना कंसर्न फिलहाल ये वाला नहीं है, ठीक है। हम लोग जो है दो सिस्टम को यहाँ पर चेक करेंगे। सबसे पहले हम लोग जाएंगे इंजन के अंदर, डायग्नोसिस पे आपने क्लिक करना है। डायग्नोसिस पे आपने क्लिक किया, डीटीसी तो कुछ है नहीं, मैं सीधा जो है लाइव डेटा में चला जाता हूँ। जी। इंजन चालू है कि बंद है अपना? अभी बंद है इंजन। इंजन अभी बंद है ना? जी ठीक है। इग्निशन ऑन है। ठीक है, यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है, एंटी जर्क फंक्शन इज एक्टिव। ये फिलहाल के लिए ऑफ दिखा रहा है। वेरिएंट मॉडल, क्लच पेडल स्विच, एक बार क्लच दबाना भाई। इंजन ऑपरेटिंग स्टेटस, पार्ट लोड, फुल लोड। अच्छा, इंजन स्टार्ट कर दीजिए। जी स्टार्ट हो गया सर। इंजन स्टार्ट हो गया। जी एक मिनट ना, मैं यहाँ पे सर्च कर देता हूँ। सबसे पहले तो इंजन आरपीएम देख लेते हैं कि ये ले रहा है कि नहीं ले रहा है। ओके, थोड़ा एक्सेलरेट कीजिए। ले रहे हैं सर। ठीक है, ओके। मैप सेंसर वैल्यू आपका ये भी आ गया। इनटेक मैनिफोल्ड प्रेशर, मैप सेंसर, टेम्परेचर भी, इंजन ऑयल टेम्परेचर भी ठीक है आपका। देखिए बेसिकली यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक तो ऑटो सेंसर जो है ना, इसकी वैल्यू में ले रहा हूँ अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम की दोनों, ठीक है। जी ये एक मैं ले लेता हूँ दोनों, ये एक चेक करना जरूरी हो जाता है क्योंकि इसकी वजह से भी जो है ना मिसफायर आपका डिटेक्ट करता ही है। यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करेंगे आप तो जो आपने सेलेक्ट किया उतना ही दिखाएगा। यहाँ पे आप ग्राफ पे क्लिक करेंगे तो ग्राफ पे क्लिक करके आपका ये ग्राफ आ गया यहाँ पर, देखिए। अभी एक्सेलरेट कीजिए ना। एक्सलेट ले रहे हैं सर। एक्सेलरेट कर रहे हो? जी ओके, एक मिनट दीजिए मुझे, छोड़ दीजिए उसको, मैं बोलूंगा तब करना, ठीक है ना। ठीक सर। हाँ, अभी एक्सेलरेट कीजिए। ओके, ठीक है, रहने दीजिए, कोई बात नहीं। देखिए अब जब आप ऑटो सेंसर चेक कर रहे हो, मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ सब लोगों को। ये अपस्ट्रीम वाला आपका ऑटो सेंसर है, तो इसकी जो वैल्यू है ना आपकी, वो एक वोल्टेज को किसी भी तरीके से क्रॉस नहीं करनी चाहिए। वही मैं यहाँ पर देखने की कोशिश कर रहा था। इसने 1 वोल्टेज को क्रॉस नहीं किया है। एक्सेलरेशन के ऊपर जिस तरीके से फ्लक्चुएट करना चाहिए था, ये परफेक्टली फ्लक्चुएट कर रहा है, सेंसर ठीक है है। तो इसकी तो वैल्यू है ना इंजन कंबशन रिलेटेड तो अपना कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर है नहीं, ठीक है क्रॉस ना। नहीं करनी। इसके बाद और भी ले लेते हैं आपका, हम ले लेते हैं आपका ओके, एक्सीलेटर पेडल पोजीशन सेंसर वोल्टेज, एक्सीलेटर पेडल इंडिकेटेड एक्चुअल टॉर्क, टारगेट टॉर्क, टॉर्क रिक्वेस्ट। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, जो प्रॉब्लम गाड़ी के अंदर है उसके हिसाब से मैं आपका प्रॉब्लम जो है ना वो उसी वैल्यू को देख रहा हूँ जो प्रॉब्लम है, ठीक है। जैसे कि अभी मिस मतलब इंजन छोड़ने का जो प्रॉब्लम आपका हो सकता है, वो किस वजह से हो सकता है? एक्सीलेटर पेडल की वजह से भी हो सकता है, ठीक है। और आपका ऑटो सेंसर के, अगर ऑटो सेंसर यानी उससे पता चलता है कि अपना कंबशन प्रॉपर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है ना। ये सेंसर 1 वोल्टेज एंड सेंसर 2 वोल्टेज, ठीक है। अच्छा, गाड़ी बंद कर दीजिए और बस इग्निशन ऑन कर दीजिए। ओके, इग्निशन ऑन कर दीजिए। ओके, ठीक है। अभी आपका जो पेडल है ना उसको पूरा प्रेस कीजिए।
अब पकड़ के रखना अभी। हाँ फैयाज भाई, जी, एक्सीलेटर पेडल को पूरा दबा दिए सर। पूरा दबा के रखे है ना? जी 1.4 एंड 4.16, 2.7 एंड 1.4 जी। मिनट, 2.7 नहीं नहीं 4.4, करीब 4 वोल्टेज के आसपास ये बन रही है। अच्छा, पेडल ऐसा तो नहीं लग रहा ना आप दबा के, मतलब कहीं पे दब रहा हो पीछे की साइड, पूरा नहीं जा रहा हो, ऐसा तो नहीं लग रहा है ना? नहीं नहीं, वैसा नहीं। वैसा नहीं है पूरा ना? जा। नहीं। पूरा जा रहा है ना? ठीक है, एक मिनट पूरा जा। दीजिए, एक और एक वैल्यू ले लेते हैं। ओके, फुल प्रेस कीजिए ना पेडल। अब जी पेडल 100% जा रहा है, बस वोल्टेज जो इन्होंने 3.3 बेस के हिसाब से रखी हुई है। ठीक है, जी ये जी। पोजीशन तो आपकी परफेक्ट जा रही है। ओके, जी सर। ठीक है, पेडल का भी इशू यहाँ पर नहीं है। ओके, एक जी। और एक चीज ले लेते हैं। आपकी ऑटोमेटिक नहीं है ना ये? नहीं, मैनुअल गियर है सर। अभी यहाँ पे मैंने रिक्वायर्ड लैम्बडा और लैम्बडा सेंसर करेक्शन वैल्यू यहाँ पर ली है। दिस इज वन, इंजन स्टार्ट कर दीजिए। जी सर। इंजन स्टार्ट कर दिए सर। कर दिया है ना? जी। रिक्वायर्ड लैम्बडा इज वन, योर लैम्बडा बाय सेंसर करेक्शन -1। एक्सेलरेट कीजिए हल्का हल्का। अच्छा, अभी रेस कर रहे हैं तो अपना आरपीएम अच्छे से उठ रहा है ना पूरा? जी, अभी अच्छा सूट रहा है। 2000 आरपीएम तक बराबर जा रहा है ना? जी। पूरा आरपीएम जा रहा है सर। एक काम और भी वैल्यू तो सब लोग देखिए, मैं आप लोगों को ये ना साथ के साथ एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ कि प्रॉब्लम किसकी वजह से हो रही है। इंजन मिसफायर करके बंद हो जा रहा है, वो एक्चुअली इंजन की प्रॉब्लम है, कुछ और प्रॉब्लम है, वो भी हम लोग थोड़ा यहाँ पर समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं फ्यूल अडेप्टेशन भी ले लेता हूँ। इंजन स्टार्ट है ना? जी। ओके, आइडल में 0.0, बैंक 1, ठीक है। एक्सेलरेट कीजिए। जी सर। एक्सीलेटर ले रहे हैं सर। एक्सेलरेट किया ना आपने? जी। ठीक है, तो कोई अडेप्टेशन की जरूरत नहीं पड़ रही है, कोई बात नहीं। देखिए, ये जो अडेप्शन लिखा हुआ है ना, इसमें ऐसा जरूरी नहीं कि आपको वैल्यू मिलनी चाहिए। ये वैल्यू तभी मिलेगी जब ईसीएम को लगता है कि भाई फ्यूल को आपके कुछ अडेप्टेशन करने की जरूरत पड़ रही है, लोड देने के टाइम पे और आइडल के टाइम पे। जब अडेप्टेशन की जरूरत नहीं पड़ रही है तो बिल्कुल भी नहीं पड़ रही है, और परसेंटेज में इसलिए दिखा रहा है कितना परसेंट मुझे करना पड़ रहा है। ठीक है, देखो अब यहाँ पे आपका नॉक कंट्रोल वैल्यू हो गई आपकी सिलेंडर, चारों सिलेंडर की हम लोग नॉक वैल्यू ले लेते हैं। अगर मिसफायर है तो यहाँ पे भी डिटेक्ट हो जाता है। ठीक है, अभी देखो 0-0 है, इंजन स्टार्ट है, मगर हमारा ये 0-0 है एकदम। देखो सब में 1 2 3 4, चारों में थोड़ा एक्सेलरेट कीजिए। जी सर। एक्सीलेटर लिए सर। लिया ना? हाँ, जी। देखो कुछ भी प्रॉब्लम जो है वो आपकी नॉकिंग जो है, नॉकिंग भी हमें यहाँ पर नहीं मिल रही है। इसके बाद में देखिए फैयाज भाई, मेरे हिसाब से ना इंजन के अंदर कुछ प्रॉब्लम नहीं है, पर हम लोग अभी जी। क्या करते हैं, हमें ना दूसरे सिस्टम को जाके अभी स्कैन करेंगे। ओके, जी। जी। आप एक ना गाड़ी बंद करके इग्निशन ऑन कर दीजिए। देखा आप लोगों ने कि क्या सही तरीका होता है स्कैनर को पूरी तरीके से इस्तेमाल करने का, और कैसे मैं स्टेप बाय स्टेप जाकर गाड़ी की प्रॉब्लम को डायग्नोस कर रहा हूं जिससे कि एक्यूरेटली हमें पता चल सके। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है तो समझ लीजिए कि यही तरीका है हमारा जो हम लोग ऑनलाइन में ट्रेनिंग देते हैं। तो अगर आप लोगों को क्लैरिटी आ गई और आप ऑनलाइन में ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो ये बेस्ट मौका है, क्योंकि दिवाली के महीने में स्कैन कार्स के ऐप पे बहुत ही बढ़िया ऑफर चलता है, और ये जो ऑफर है वो आपको फायदा ही करेगा। ऑफर जानने के लिए आप जो है डिस्क्रिप्शन में जाके स्कैन कार्स का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन अगर ऑलरेडी आपके पास स्कैन कार्स का ऐप है
तो आप मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे आपको नंबर आ रहा है, उन्हें कांटेक्ट कीजिए, अपने ऑफर के बारे में जानिए। बिकॉज ये जो ऑफर है वो लाइफ टाइम वैलिडिटी के ऊपर है, यानी सिर्फ वन टाइम पेमेंट करके दोबारा कोई चार्जेस नहीं है, और सारी वीडियो सारे लेक्चर आप तक हमेशा रहेंगे। तो ज्यादा देर मत कीजिए, चलिए वीडियो में कंटिन्यू करते हैं। जी सर। अब यहाँ पे मैं कुछ स्पेशल फंक्शन जो है वो एक बार करने की कोशिश करूंगा। स्पेशल फंक्शन में रीसेटिंग अडेप्टिव वैल्यूज, याद रखिए अगर आपको डाउट लग रहा है कि भाई इंजन जो है किसी पॉइंट पे, तो वो अडेप्टिव वैल्यूज जो है वो हम लोग रीसेट कर सकते हैं। इससे सिर्फ आपकी जो फैक्ट्री की जो भी रीसेट होते हैं, देखो इन्होंने लिखा हुआ है इग्निशन ऑन, इंजन ऑफ, इफ इट फेल्स प्लीज एग्जिट द सिस्टम एंड ट्राई अगेन। ओके, इग्निशन ऑन है, रीसेट कर जी देते सर। हैं। ओके, इट हैज बीन कंप्लीटेड। ओके, तो यहाँ पे देखो जब अगर इसने बोल दिया ना कि कंप्लीट हो गया, तो दोबारा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इसके बाद रीड विन है, राइट विन है, ये अपने को जब ईसीएम चेंज कर रहे हैं उस टाइम पे ये मैंडेटरी होता है, आपको करना पड़ता है। आईएसजी टेस्ट है, ये इंटीग्रेटेड स्टार्टर जनरेटर के लिए है। तो वो आपको जब हाइब्रिड व्हीकल आती है Hyundai की, उसके लिए होता है। और ये आपका ईटीसी यानी इलेक्ट्रॉनिक थ्रॉटल कंट्रोल। एक बार जाके ना मैं सिर्फ ये देख लेता हूँ आइडल में थ्रॉटल कितना ओपन हो रही है। अच्छा, एक चीज और याद रखिए, थ्रॉटल ओपनिंग परसेंटेज मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है। ये सब मैंने मेरी क्लास के अंदर कवर किया है कि आप स्कैनर में जाके क्या क्या वैल्यू देखेंगे। हाँ, प्रैक्टिकल में ये प्रॉब्लम वाली गाड़ी है, तो आज हम लोग इस तरीके से कर रहे हैं। अदरवाइज कौन सी वैल्यू चेक करनी चाहिए, क्या चेक करना चाहिए, ये मैंने पहले ऑलरेडी कवर किया हूँ मेरी पहले की क्लासेस में। अभी आपने ये थ्रॉटल दबाया हुआ है? एक्सीलेटर पेडल दबाया नहीं हुआ है? नहीं दबाए हैं सर। छोड़िए उसको। दबाए नहीं है सर। नहीं दबाया ना? नहीं दबाइए अभी। दबा दिए सर पूरा। पूरा दबा दिए। जी। इग्निशन बंद कीजिए। बंद किए सर। फिर से ऑन कीजिए। ऑन किए सर। 2 मिनट। पेडल पूरा दबा के रखे सर। पूरा पेडल दबाया आपने अभी? जी। छोड़ दीजिए। छोड़ दिए सर। ओके, ठीक है, तो थ्रॉटल आपकी बराबर काम कर रही है। पेडल दबाइए हल्का हल्का, दबाइए छोड़िए, दबाइए छोड़िए ऐसे। ठीक है, थ्रॉटल भी आपकी परफेक्टली काम कर रही है, 100% पे जा रही है। जी सर। ठीक है, इसका भी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, अब हम लोग क्या करेंगे मेरे हिसाब से, देखिए इंजन के अंदर है ना एज सच वैल्यू जो हम लोग चेक कर रहे हैं फैयाज भाई, उसमें कोई दिक्कत ऐसे दिखाई दे नहीं रही है हमको। जी सर। और इसीलिए स्पेशल फंक्शन में देखिए इस गाड़ी के अंदर 2 ही थे। तो एक सवाल जो सब लोग करते हैं मुझसे हमेशा कि सर स्पेशल फंक्शन में कैसे क्या करें। याद रखिए कि अगर आपके डीटीसी नहीं है तो कई बार प्रॉब्लम जो है स्पेशल फंक्शन में जाके, जैसे अभी हमने अडेप्टिव वैल्यूज को रीसेट किया है, अभी हम लोग क्या है गाड़ी को ट्रायल भी लेंगे, बट उससे पहले मुझे एक चीज और चेक करनी है, वो मैं पहले चेक करता हूँ, क्योंकि वो भी Hyundai गाड़ियों में वजह होता है गाड़ी के ये एबनॉर्मल बिहेवियर का। ठीक है, तो ये जो हम लोगों ने किया स्पेशल फंक्शन में रीसेट अडेप्टिव वैल्यूज, जब भी आप इंजन का मेजर मेंटेनेंस वर्क अगर गाड़ी के अंदर हो रहा है तो प्लीज कोशिश कीजिए कि हर बार आप ये काम जरूर करें। हर बार उस मेजर मेंटेनेंस किया है, ऑयल रीसेट किया है, सब कुछ मतलब ऑयल वगैरह आपने चेंज किया है, तो रीसेट अडेप्टिव वैल्यूज कर दीजिए। इससे होता क्या है कि इंजन का आपका जो ईसीएम है वो उसके पुरानी वाली वैल्यूज के ऊपर काम करता है। ठीक है ना? अब हम लोग जाते हैं दूसरे पार्ट के ऊपर। देखिए ये जो एयरबैग वाला जो आपका सिस्टम है ना, सॉरी नॉट एयरबैग वाला, एबीएस वाला, ओके थोड़ा सा क्या है ना, अपन ने रिमोटली कनेक्ट किया हुआ है तो उसकी वजह से स्लो स्लो चलता है ये। ओके, तो हम लोग डायग्नोस करते हैं एबीएस को। अब Hyundai की गाड़ियों में एबीएस भी है ना बहुत बड़ा रीजन होता है, जो कि देखो अभी आपका बैटरी वोल्टेज लो। अच्छा, बैटरी वोल्टेज अभी कितना है? 1 मिनट देख लेते हैं, रुकिए।
यहाँ पे बैटरी वोल्टेज का ये बार बार आ रहा है ना? जी करेक्ट। चलिए, अब हम लोग लाइव डेटा में जाते हैं और आपका बैटरी वोल्टेज हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। व्हील स्पीड कौन सा, रियर राइट वाला था ना? जी। रियर लेफ्ट था कि रियर राइट था? फॉल्ट किसका बनना था, पीछे का राइट वाला का? रियर राइट ना? तो याद नहीं है। ये दोनों मैंने फॉल्ट जो आ रहे थे वो सेलेक्ट कर लिए। 12.4। अब देखिए 12.4 आ रहा है, उसके बाद भी अपना जो वो ये है ना, वो फॉल्ट बना रहा है। ठीक है, यहाँ पे किलोमीटर पर आवर दिखा रहा है। गाड़ी अपन रन कर सकते हैं अभी? जी सर। स्कैनर लगे लगे में? जी हाँ, ठीक है, कीजिए। स्टार्ट कर दी गाड़ी। हाँ, स्टार्ट कीजिए। बंद हो गई? ओके, व्हील स्पीड सेंसर तो अपना सिग्नल दे ही नहीं रहा है। बंद हो गई गाड़ी? जी आप। जी फिर से वो चालू चल किया नहीं आपने? रहा में दिक्कत हो रहा है। सेम प्रॉब्लम हो रही है ना अभी भी? हाँ अभी भी सेम प्रॉब्लम। ठीक है, एक काम कीजिए, गाड़ी बंद कर दीजिए, इग्निशन ऑन कर दीजिए। ठीक है, जी और किसी को बोल के ना इसका एबीएस का जी। हार्नेस निकाल दीजिए, कपलर निकाल दीजिए। जाएगा हाथ वहां पे नजदीक में? पीछे दोनों का सर? नहीं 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 नहीं, एबीएस का बोल रहा हूँ, कंट्रोल मॉड्यूल का, सेंसर का नहीं। और कंट्रोल मोड। जी जी। हाँ। निकल जाएगा सर। हाँ, निकालिए उसको। ठीक। तो देखिए, अभी यहाँ पर हम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, Hyundai की गाड़ियों में हमेशा से ये देखा गया है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो एबीएस की वजह से बनती है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, एबीएस का एक फॉल्ट बन रहा है व्हील स्पीड सेंसर का। अब व्हील स्पीड सेंसर अगर वो वैल्यू नहीं ईसीएम तक पहुंचेगी तो आपका ईसीएम जो है वो ये डिसाइड कर सकता है कि गाड़ी को रन नहीं करना चाहिए। ठीक है ना? अब हम लोग, ये लॉजिक इसमें है कि नहीं है, ये पता लगाने का सिंपल तरीका है, अगर हम लोग एबीएस को डिस्कनेक्ट कर देंगे तो ईसीएम जो है वो एबीएस से कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा और फिर वो ये डिसाइड कर लेगा कि हाँ भाई चलो गाड़ी चलने देते हैं, क्योंकि अब एबीएस तो डिस्कनेक्टेड ही है। राइट है ना? अब देखिए, अगर आप लोग ये पूरे डायग्नोसिस को अगर समझ रहे होंगे क्या मैं यहाँ पर करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वो बेसिकली जब ऐसी प्रॉब्लम है, जब गाड़ी के अंदर कोई डीटीसी नहीं बनी हुई है और ऐसी कंडीशन में हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो हम लोग पकड़ पाए, क्योंकि एक है ना, मतलब खराब आदत होती है हमारी कि भाई फॉल्ट नहीं बना है तो क्या करें। सही बात है। तो क्या कर सकते हैं आप स्कैनर के जरिए, क्योंकि इसमें देखिए, अगर अभी मैं कर रहा हूँ तो मुझे हार्डली 25-30 मिनट हुई है, मैंने बहुत सारे सिस्टम, और ये भी क्या है कि मैं दूर से बैठा हूँ तो ये सिस्टम बहुत स्लो चल रहा है, इसकी वजह से उसमें टाइम लग रहा है। अदरवाइज जब हम ये पूरा डायग्नोस करते हैं ना, तो हमें दो चीजों का फायदा होता है। एक तो आप सिस्टम समझ रहे हो, उसके अंदर क्या क्या वैल्यू देख पा रहे हैं हम, क्या नहीं कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर इनकी प्रॉब्लम क्या थी, गाड़ी जैसे ही चलने लगती है वैसे ही बंद हो जाती है, इसलिए मैंने थ्रॉटल चेक किया, नॉकिंग्स चेक की, उसके अंदर मैंने आपका एक्सीलेटर पेडल चेक किया, O2 सेंसर चेक किया। इन सब वैल्यू से समझ में आ जाता है कि भाई क्या वजह हो सकती है जिसके लिए इंजन के अंदर मैकेनिकल अगर कुछ प्रॉब्लम है तो वो हम लोग पकड़ सकते हैं। ठीक है ना? तो ये ओपन कर दिए याद सर? रखिएगा। यस फैयाज भाई, निकाल दिए? जी। ओके, ठीक है, तो एक बार वापस से ना हम लोग उसको स्कैन कर लेते हैं। तो देखिए, आपका एबीएस जो है वो रीड ही नहीं हुआ है ना? जी अब एक बार इंजन स्टार्ट कीजिए और इंजन स्टार्ट करके वापस गाड़ी चलाने का ट्राई कीजिए।
2 मिनट रुकना फैयाज भाई, मैं एक बार वैल्यूज ले लेता हूँ ताकि मुझे पता चले कि किस वजह से गिर रहा है। देखिए मैंने क्या क्या सेलेक्ट किया है यहाँ पर। पेडल पोजीशन, थ्रॉटल पोजीशन, आपका O2 सेंसर, ठीक है। ओके चालू कीजिए भाई। ठीक एक्सीलरेटर है। पेडल, इनटेक मैनिफोल्ड, थ्रॉटल, ये 3 मैंने सेलेक्ट यहाँ पर किए हुए हैं। इंजन स्टार्ट कर दीजिए। इंजन स्टार्ट है। चालू है ना? रनिंग में ले रहे हैं सर। हाँ ठीक है। गियर में डालिए गाड़ी। डाल दिए सर। डाल दिए ना? जी। ओके चलाइए आगे। पेडल ज्यादा मत देना आप। ओके अब एक्सेलरेट कीजिए। हाँ जाने दीजिए धीरे धीरे। बंद हो गई? नहीं बंद नहीं है, अभी ठीक चल रहा है। चल रहा है? जी। चलाइए, थोड़ा आराम आराम से खींचिए, सामने देखिए, स्कैनर की तरफ मत देखिए, ये आप रिकॉर्डिंग में देख लेना बाद में आराम से। जी जी। चल रही है? जी सर। बढ़िया। एक बार ब्रेक लेके फिर से गियर न्यूट्रल करके देते हैं। चलाइए, थोड़ा चलाइए उसको, थोड़ा चलाइए। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि वैल्यू जो है ना कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है, वो मैं देख रहा हूँ यहाँ पे। आप थोड़ा चला के देखिए उसको। ओके अभी है ना ब्रेक मार के साइड में आराम से न्यूट्रल कीजिए। साइड में रोके हैं सर गाड़ी। न्यूट्रल कर दिया आपने अभी? गाड़ी को न्यूट्रल कर दिया। ठीक है वापस गियर में डालिए, चलिए वापस। क्या चीज सर? वापस गियर में डाल के आगे चलिए। ठीक। चल रही है? अच्छा हेडलाइट वेडलाइट ऑन है सब? जी। एसी एसी सब चालू कर दीजिए। एसी चालू। चालू है ना? एसी ऑन ऑन। हाँ ठीक है चलने दीजिए। क्या आरपीएम पे चल रही है गाड़ी, क्या स्पीड में चला रहे हो आप गाड़ी? लगभग 30-40 के स्पीड में चल रहा है। थोड़ा और खींच सकते हैं? थोड़ा और स्पीड चला है। हाँ थोड़ा और कीजिए ना, 50 तक लेके जाइए, पर आराम से, हाँ सामने देखना आप। इंजन में कोई वाइब्रेशन या ऐसा कुछ लग रहा है आपको? बहुत कम मात्रा में लग रहा है। ठीक है वो कोई बड़ी दिक्कत नहीं है यहाँ पे, क्योंकि ये भी सब अभी तो बढ़िया ही काम कर रहा है। ठीक है अब है ना आराम से ब्रेकिंग करके धीरे धीरे करके ब्रेक उतारिए, गाड़ी साइड में कीजिए इंडिकेटर देके। जी। ब्रेक करके आपने गाड़ी रुकाई ना? नहीं अभी रोके नहीं। हाँ तो ब्रेक करके रुकाइए।
खड़ा कर दिए सर। खड़ा कर दिए, न्यूट्रल कर दिए। जी ओके, ठीक है, फिर से गियर में डालिए। गियर चेंज किया था ना आपने, अच्छे से सब शिफ्टिंग प्रॉपर हो रही थी ना? हाँ। ठीक है, गियर में डाल के वापस गैरेज पे आ जाइए। गैरेज, आपके गैरेज से एक 50 मीटर पहले ना गाड़ी को बंद करना, फिर से स्टार्ट करना। ठीक है, जी मतलब जब गैरेज के नजदीक हो उस वक्त बता रहा हूँ। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं समझिए। जब भी आप गाड़ी का ट्रायल ले रहे होते हो तो जो कस्टमर की कंप्लेंट है उसके हिसाब से ट्रायल लीजिए। ऐसे नहीं कि भाई हम जिस तरीके से ट्रायल लेते हैं उस तरीके से। कस्टमर की कंप्लेंट क्या हो सकती है समझते हैं। पहली तो ये कि जब मैं गाड़ी गियर में डाल के उठाता हूँ तो मेन जो प्रॉब्लम ये है कि गाड़ी में गियर में डालते ही जब मैं उठाता हूँ तो गाड़ी जो है वो या तो पिकअप लेती ही नहीं है या फिर बंद हो जाती है। सही है ना फैयाज भाई? जी जी तो अब हमने जो ट्रायल ले रहे हैं अभी, हमें ये प्रॉब्लम तो हमारी पहली वाली खत्म हो गई। दूसरी कस्टमर की स्टार्टिंग कंप्लेंट ये भी होगी कि भाई ट्रैफिक पे खड़ी की या ब्रेक मारा उसके बाद उठाओ तो फिर चालू नहीं होती है या फिर चालू होकर बंद होती है, बराबर? तो वो भी हम लोग ट्रायल के वक्त उसी तरीके से टेस्ट कर रहे हैं कि अब जो पहले वाली प्रॉब्लम है वो अगर ठीक हो गई है तो अब ट्रायल के वक्त वो भी सेम हम लोग करें। ठीक है ना? अभी चालू है गाड़ी? ओके। ये जब आप काम कर रहे हैं, मैंने यहाँ पर जो वैल्यू सेलेक्ट की है इनटेक मैनिफोल्ड, वो मेरा रीजन ये है कि अगर इंजन में कंप्रेशन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो वो इनटेक मैनिफोल्ड सेंसर के जरिए पता चल जाएगा। अगर हमारी थ्रॉटल फेल हो रही है तो वो हमारी थ्रॉटल के परसेंटेज से हमें पता चल जाएगा। और अगर पेडल किसी पॉइंट पे फेल हो रहा है तो हमारा एक्सीलेटर पेडल, क्योंकि जो प्रॉब्लम है उसके हिसाब से यही 3 वैल्यू जो है वो मुझे ट्रायल लेते वक्त देखनी है। ठीक है, तो सब लोग ये चीज याद रखिए। यही एक वजह है जो मैं आप लोगों को सबको बोलता हूँ कि जो मेरी पहले की क्लास है जो मैंने हर एक सिस्टम के लिए बनाई है, सेंसर के लिए बनाई है, उनको उस तरीके से देखिए। पहुंच गए भाई? पहुंचे नहीं सर, 1 किलोमीटर का दूरी पे है। चल रही है ना गाड़ी बराबर? हाँ अभी चल रही सर, ठीक है, कोई दिक्कत अभी खड़ा किया। नहीं। हाँ, तो मैं ये बोल रहा था कि प्लीज जो मेरी पहले की क्लास है ये याद रखिए। ये जो वैल्यू मैं दिखा रहा हूँ आपको और जितने भी टेक्नीशियन अभी ये वैल्यू पे काम कर पा रहे हैं उसका रीजन यही है कि वो क्लास के अंदर जितने भी सिस्टम है, जब आप लोग मुझे बोलते सर स्कैनर सिखाइए, अब आप ये बताइए कि ये वैल्यू स्कैनर चलाना कौन सी बड़ी बात है? ये वैल्यू को समझ के काम करना हमारे लिए जरूरी होता है। रही बात ये जो गाड़ी है इसके अंदर हमें क्या मिला है, क्या समझ में आया है, वो अभी हम लोग जो है एक बार गाड़ी पहुंच जाए और हमारे सारे जो ट्रायल में ले रहा हूँ वो सारे ट्रायल ओके हो जाए तो उसके बाद फिर हम लोग आपके ये प्रॉब्लम को भी आइडेंटिफाई कर देंगे। मतलब मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा कि गाड़ी में प्रॉब्लम हो क्या रही थी। ठीक है ना? ओके। तो पानी ज्यादा हो रही है सर, इसलिए दिक्कत हो रही अब देखिए यहाँ पे क्या है, गाड़ी सिटी में चल रही है तो एक सर्टेन आरपीएम पे और एक थ्रॉटल पे नहीं चल पाती है। इसीलिए आप देखोगे कि थ्रॉटल का वेरिएशन भी बहुत ज्यादा है, मतलब 2% से लेके 14-15% है। जा माल रही में है। रख। ठीक है, यही एक वजह होती है कि सिटी के अंदर जो है ना आपको माइलेज नहीं मिलता है, क्योंकि माइलेज तभी मिलता है जब आपकी थ्रॉटल जो है वो कुछ समय के लिए एटलीस्ट जो है वो एक पोजीशन पे चले, उसी से माइलेज मिलता है। और जो क्रूज कंट्रोल का फंक्शन होता है ना वो यही होता है कि थ्रॉटल को जो है वो एक सर्टेन करके रखा जाता है कि आप उसी आरपीएम पे चल रहे होते हो। पहुंच गए फैयाज भाई? 30 सेकंड सर।
50 मीटर पहले ही रोकना है सर। हाँ हाँ हाँ, मतलब इतना नजदीक हो कि अगर कभी वापस बंद हो जाए सेम प्रॉब्लम तो धक्का मार के ले जाए, ऐसे बोल रहा हूँ मैं। जी। तो उसके पीछे कोई साइंस नहीं है 50 मीटर वाले के पीछे, नहीं तो आप लोग सोचो कि सर ने 50 मीटर पहले ही रुकवाया था। तो अपने गैरेज के आसपास है तो धक्का मार के भी ले जाएंगे। लगवा। और ये अभी तो थ्रॉटल बहुत परफेक्टली काम कर रहा है। पहुंच गए। पहुंच गए ना? गाड़ी गाड़ी बंद कर दीजिए। गाड़ी बंद कर दी ना आपने? जी। ठीक है, ओके। वापस स्टार्ट कीजिए और गैरेज में चलिए। जी सर। चल रही है? ओके, जी। ठीक है। पहुंच गई? गैरेज में पहुंच गई? जी। ओके, चलिए आप पार्क कर दीजिए। ठीक है, अब मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूं, सब लोगों से। ठीक है, सब लोग मुझे ना चैट में बताइए कि गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है। मैंने आप लोगों के सामने डायग्नोस किया है। अभी हमने प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दिया, हालांकि प्रॉब्लम सॉल्व हुई नहीं है, बट हमें प्रॉब्लम पता चल गई है। ठीक है, तो जो गाड़ी के इंजन की जो प्रॉब्लम थी वो हमने सॉल्व कर दी, लेकिन किस वजह से थी वो अभी सॉल्व नहीं हुई है, वो सॉल्व करनी पड़ेगी। बट हम लोगों का डायग्नोस हो चुका है। करेक्ट है फैयाज भाई? जी। जी। तो सब लोगों को पूछ रहा हूँ कि गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है वो बताइए। ठीक है, तो यहाँ पे सब लोगों ने डाला फटाफट एबीएस की, एबीएस की, एबीएस एबीएस में है। आज की जो अपनी क्लास है उसमें अगर आप पहले से ये हो, पहले से ज्वाइन हुए हो, तो आपने पूरा अगर देखा होगा ना ये तो इसमें आपको आइडिया बहुत डिटेल में पता चलेगा। जी सर। तो बेसिकली आपका जो इसमें, चलो मैं खत्म ही करता हूँ, बता ही देता हूँ सब लोगों को। सरप्राइज तो इसमें कुछ है नहीं, है ना? तो इसमें फयाज भाई प्रॉब्लम आपको मिल गई ना? क्या प्रॉब्लम है? जी सर। क्या प्रॉब्लम है? एबीएस मॉड्यूल से दिक्कत हो रहा है। नहीं यार, सेंसर से। आपका व्हील स्पीड सेंसर जो खराब है, या वायरिंग चेक कीजिए उसकी। जी। ठीक है, जी। अगर खराब होगा तो चेंज कर दीजिए, वायरिंग खराब होगी तो वायरिंग रिपेयर कर दीजिए। ठीक जी है, सर। मैंने एबीएस क्यों निकाला, मैं देखो एबीएस का मैंने कंट्रोल मॉड्यूल क्यों निकाला उसको समझिए। क्योंकि जी। जब तक एबीएस का कंट्रोल मॉड्यूल कनेक्टेड है तब तक जी। ईसीएम को व्हील स्पीड चाहिए। ठीक है, एबीएस से। अब मैंने जब एबीएस को हटा दिया तो वो व्हीकल स्पीड जो है वो व्हीकल स्पीड सेंसर से ले रहा है। आरपीएम चल रहा था ना आपका बराबर से, सॉरी अपना स्पीडोमीटर चल रहा था ना, जी। जी। क्योंकि स्पीडोमीटर की रीडिंग जो है वो व्हीकल स्पीड सेंसर से ले रहा था, राइट? जी। अब अगर हम लोग एबीएस को लगा देते हैं ना तो ईसीएम को दोनों से चाहिए, व्हीकल स्पीड से भी चाहिए, व्हील स्पीड से भी चाहिए। अब व्हील स्पीड का तो अपना एरर बना हुआ है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। और ये हर गाड़ी में नहीं आएगी ऐसा मत सोचे, बट Hyundai में एबीएस एक बहुत बड़ा कारण होता है जो इंजन के परफॉर्मेंस पे इफेक्ट डालता है। इनफैक्ट कई बार ऐसा होता है कि एबीएस जो है ना शॉर्ट हो जाता है पंप, और पूरी गाड़ी की जो पूरी की पूरी गाड़ी जो है वो बंद पड़ी होती है। अब ये काम कीजिए, बस आप है ना एबीएस लगा दीजिए वापस से, जी। गाड़ी बंद करके, सॉरी इग्निशन ऑन कर देना बस। इग्निशन ऑफ कर दिए। चलिए, यहाँ पे चैट में बहुत सारे लोगों ने डाला है व्हील स्पीड सेंसर करेक्ट, शायद व्हील स्पीड सेंसर शॉर्ट है। शॉर्ट है या फिर वायर कटा हुआ है, इन शॉर्ट उसकी प्रॉब्लम है। बिल्कुल सही आप लोगों ने डाला, बहुत बढ़िया। आई एम सो प्राउड ऑफ एवरीबडी। ठीक है, पर एक चीज याद रखिए, करीब करीब 45 मिनट्स लगे हैं ये एक्यूरेट डायग्नोसिस के लिए। हालांकि प्रॉब्लम मुझे जब मैंने स्कैन किया था ना तभी मुझे पता चल गई थी, क्योंकि लास्ट क्लास में जब फैयाज भाई ने ये बोला था कि सर गाड़ी में कोई भी फॉल्ट नहीं है, ठीक है, और इंजन में कोई फॉल्ट नहीं है, तो उस वक्त तक हमें ये पता ही नहीं था कि एबीएस की भी फॉल्ट बन रहा है, राइट?
लेकिन फिर भी हमारा फर्ज बनता है कि हम हर एक सिस्टम में जाएं, पहले इंजन के सारे पैरामीटर्स देखें, उनकी लाइव डेटा में जाके वैल्यूज देखें कि वो सही से बन रही है नहीं बन, क्योंकि आइडल में देखो सब कुछ बढ़िया है, ठीक है, इग्निशन पे जब हम लोग पेडल दबा रहे हैं, थ्रॉटल दबा रहे हैं, सब कुछ बढ़िया तरीके से काम कर रही है। जब हम चलाने जा रहे हैं, यानी कि जब गाड़ी चलेगी उस वक्त प्रॉब्लम हो रही है, और उसमें जो हमें दूसरा साइड क्या दिखाई दे रहा है भाई, एबीएस का व्हील स्पीड सेंसर का एरर आ रहा है और परमानेंट में एक्टिव में है। तो उस केस में क्या हुआ, उस केस में हमें ये पहले ही अंदाजा लग गया था जब मैंने ये स्कैन किया था कि भाई ये प्रॉब्लम, इनफैक्ट ये मैंने इनके साथ में 5 बजे कनेक्ट किया था फैयाज भाई के साथ, और मैंने तभी उनको बोला था कि ठीक है मैं क्लास में बताऊंगा क्या प्रॉब्लम है, बराबर है ना। जी जी। तो इसीलिए लेकिन देखो, अंदाजा लगाने का अलग चीज है, लेकिन एक्यूरेट डायग्नोस करना एक अलग चीज है। यहाँ पे हमने एकदम एक्यूरेट, हालांकि 20-25 मिनट कितने लगे, 8 बज गए ना, तो समझो 45 मिनट हमको लगे हैं ट्रायल वगैरह सब करके। सही बात है फैयाज भाई। जी सर। और आपके पास कितने दिन हो गए गाड़ी को? ये 4 दिन हो गए। 4 दिन हो गए, ठीक है ना। तो बस मैं समझाना आप लोगों को ये चाहता हूँ कि जो एक्यूरेट तरीका होता है, उस एक्यूरेट तरीके से ही हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं और आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। लगा दिया आपने भाई इसको? जी लगा रहे। ठीक है, चलिए मैं 1-2 मिनट का मैं ब्रेक लेता हूँ, वॉशरूम से आता हूँ, तब तक वो लगा देते हैं, फिर वापस इसका फाइनल इंस्पेक्ट कर लेते हैं। ओके, हो गया भाई, कनेक्ट किए। एक बार हम लोग बैक चले जाते हैं। ऑन नहीं होता है। लगा दिए फैयाज भाई? जी जी लग गया सर। अब इंजन के अंदर आपके 2 फॉल्ट बने, देखो। जी सर। इंजन के अंदर तो कोई। ओके, सबसे पहले इंजन में देखते हैं क्या फॉल्ट है। कैम शाफ्ट पोजीशन सेंसर, टाइमिंग ओवर एडवांस और सिस्टम परफॉर्मेंस, बैंक 1। टोटल एक्चुएटर कंट्रोल रेंज परफॉर्मेंस एक्टिव P0638। ओके, देखो अब ये पहले फॉल्ट नहीं बन रहे थे हमारे, सही बात है ना। जी। कैम शाफ्ट पोजीशन, टाइमिंग ओवर एडवांस और सिस्टम। एंड एबीएस के अंदर क्या बन रहा है, एबीएस के अंदर बैटरी वोल्टेज का दिखा रहा है, और ये सेम वाला रियर राइट, ठीक है। रियर राइट। अब वापस गाड़ी चालू कीजिए, चालू करके आगे लीजिए थोड़ा।
रुक रहा, फिर बंद हो गया। फिर से बंद हो गया। जी। ठीक है, एक काम कीजिए, अभी आपको क्या करना होगा ना, पहले सबसे पहले आपकी ये जो गाड़ी है, ये व्हील स्पीड सेंसर, जी। ठीक है, ये व्हील स्पीड सेंसर की वायरिंग पूरी चेक करके ले लीजिए। ओके। ठीक है। ओके। और अगर आपका ये फ्यूज होगा ना, इसका एबीएस का पंप का, जी। वो फ्यूज को नया डाल दीजिए, चेक वेक मत कीजिए, नया डाल दीजिए। ठीक है। ठीक है, ये दोनों काम करके उसके बाद में देखना कि प्रॉब्लम आपका सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ है। रही बात इंजन के अंदर जो डीटीसी बनी है, फिलहाल इसके ऊपर काम नहीं करेंगे। ठीक है, अभी जब क्लास खत्म हो जाएगी तो उसके बाद में क्या करना है, एबीएस का वापस से कपलर निकाल के एक बार ट्रायल ले लेना। अगर अपनी गाड़ी ओके होगी ना तो इसके ऊपर फिलहाल काम मत करना, पहले इसको सॉल्व करना, इसको बाद में भी ये मेरे ख्याल से रनिंग में भी निकल जाएगा। ठीक है ना? ठीक। ओके। ठीक है। ये हो सकता है इस वजह से भी आया हो, क्योंकि जब हम लोग रीसेट कर रहे थे तो वो रीसेट में कई बार जो है ना एरर बन जाते हैं, बट वो गाड़ी रनिंग में सॉल्व हो जाता है। ठीक है, इग्निशन ऑन है कि बंद कर दिया आपने? ऑन है। ऑन है ना? ठीक है, अभी एक बार थ्रॉटल में फाइनल में चेक कर लेता हूँ, ताकि फिर मन में मेरे भी डाउट नहीं रहे। थ्रॉटल का फॉल्ट बना है। एयर फिल्टर लगा हुआ नहीं है सर। क्या नहीं लगा हुआ है? एयर फिल्टर। अच्छा, एयर फिल्टर नहीं लगाया हुआ आपने? जी, लेकिन उसमें कोई कपलर नहीं है। ठीक है, ये कीजिए, फुल पेडल दबाइए। ओके, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है ना? जी। बस उतना ही काम कीजिए, बस मोस्टली आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है फैयाज जी। भाई? जी सर। तो याद रहेगा नेक्स्ट टाइम से कैसे करना है। ठीक है, जी कभी सर। भी हाँ, एक लेसन यहाँ पर हमारे लिए सबके लिए जरूरी है, और वो क्या है कि प्लीज ये आदत छोड़ दीजिए कि आज के टाइम पे गाड़ियों में जो सिस्टम है वो इंटरकनेक्टेड होते हैं, एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड होते हैं, इसीलिए हेल्थ रिपोर्ट के ऊपर काम करने की कोशिश कीजिए। हाँ ऑब्वियस है, अगर इंजन के अंदर फॉल्ट बन रहा है तो हमारा ध्यान पहले, जैसे अब ये वाला जो फॉल्ट बने अभी दो, अगर ये पहले बन रहे होते तो मेरा पूरा ध्यान जो है उनके ऊपर चला जाता। ठीक है, जी। लेकिन अगर वो नहीं बन रहे हैं, कोई फॉल्ट नहीं बन रहा है इंजन के अंदर और दूसरे किसी मॉड्यूल में फॉल्ट बन रहा है, तो प्लीज कोशिश कीजिए कि हम लोग उसके ऊपर भी काम करें। तो दोस्तों मैं जानता हूँ वीडियो थोड़ी सी लंबी थी, लेकिन यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट पार्ट क्या था कि देखिए किसी भी गाड़ी को एक्यूरेटली डायग्नोस करने के लिए थोड़ा सा समय जाता है। हमने क्या तरीका अपनाया, हमने सबसे पहले जो कस्टमर की कंप्लेंट थी उसके हिसाब से हमने इंजन के सारे पैरामीटर्स को देखा, क्योंकि उसके अंदर कोई भी डीटीसी क्रिएट नहीं हो रही थी। ऐसे में अब हमारे पास में ऑप्शन क्या बचा कि जब डीटीसी क्रिएट नहीं हो रही है तो हमारे पास में हमने हेल्थ रिपोर्ट डायग्नोस किया। हेल्थ रिपोर्ट जब डायग्नोस किया तो हमें पता चल गया कि कहाँ पर प्रॉब्लम है, उसको ही आइडेंटिफाई करके हमने एबीएस का कपलर जब निकाला। एबीएस का कपलर निकालने का जो मकसद था वो ये था कि जब आप एबीएस को डिस्कनेक्ट कर देते हो तो ईसीयू जो है वो पूरी तरीके से एबीएस से डिस्कनेक्ट हो जाता है और वो व्हीकल स्पीड जो है वो आपके व्हीकल स्पीड सेंसर से लेना शुरू कर देता है। जबकि आपका जब तक एबीएस का कपलर कनेक्टेड था तब तक वो उसी तरीके से कम्युनिकेट करने की कोशिश करता है, जिससे हर बार जो है व्हीकल स्पीड फेल होती है और वो आपकी प्रॉब्लम जो है बनी रहती है। ऐसे में ये जो डायग्नोस हुआ इसमें जो समय गया, हमने ट्रायल भी लिया। ट्रायल इसलिए लेना जरूरी, जब आप प्रॉब्लम आइडेंटिफाई कर लें तो एक लंबा ट्रायल लीजिए। ट्रायल लेने के बाद वापस वो प्रॉब्लम हमने क्रिएट की और क्रिएट करने के बाद में हमने देखा कि वो प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं हुई। आप लोग अगर यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो मैं समझता हूँ कि आप बहुत ही सीरियस हैं, आप समझते हैं अपनी जिम्मेदारी को, और आपने ये पूरी क्लास देखी तो आप समझ भी गए होंगे हमारा तरीका क्या है। इसीलिए आप सब लोगों के लिए एकदम बम्पर ऑफर है। अक्टूबर के पूरे महीने हमारा दिवाली फेस्टिवल का ऑफर चल रहा है। आप जाइए, मेरी टीम को कांटेक्ट कीजिए। ऑनलाइन में ट्रेनिंग का तरीका मैंने आपको बता दिया, आपके बहुत डाउट रहते थे, आप देखिए किस तरीके से हम लोग ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, और इस ट्रेनिंग के जरिए जो है आप अपने आप को एक बेहतर टेक्नीशियन बना सकते हो, वो भी घर बैठे बैठे बहुत ही कम फीस में। अक्टूबर के महीने में जो भी आप एडमिशन ले रहे हो वो बहुत कम फीस में आप लाइफ टाइम के लिए इनरोल कर सकते हो। ये एक बहुत बड़ा ऑफर है दोस्तों, और उसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपने अब तक स्कैनकास्ट का ऐप डाउनलोड नहीं किया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाइए, उसको क्लिक कीजिए। अगर आप ऑलरेडी स्कैनकास्ट का ऐप डाउनलोड किया हुआ है आपने, तो आप सिंपली स्क्रीन पे मेरे नंबर आ रहा है, मेरी टीम को कांटेक्ट करके भी इनरोल कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों
जो भी लोग हमारे पास ऑफलाइन ट्रेनिंग के लिए आना चाहते हैं, ऑफलाइन में हमारे पास नवंबर, दिसंबर और जनवरी के लिए 3 महीने के लिए हमारा एडमिशन अभी तक ओपन है। नवंबर की 80% बैचेस जो है वो फुल हो चुकी है, सिर्फ 20% बाकी है। तो अगर आप लोगों को नवंबर में एडमिशन लेना है तो ये वीडियो आने के विद इन अ वीक आपको लेना पड़ेगा। लेकिन दिसंबर और जनवरी के लिए अभी तक हमारे ओपन है, तो वहां पर आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन पे मेरे नंबर आ रहा है, क्योंकि ऑफलाइन में हम प्रैक्टिकल बेस आपको हाथ पकड़ के सिखाते हैं अपने सामने। तो ज़्यादा देर मत कीजिए दोस्तों, ये बहुत बढ़िया मौका है, क्योंकि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी गाड़ियों में बढ़ रही है वैसे वैसे हमारे लिए भी चैलेंज जो है वो बढ़ते जा रहा है। ऐसे में हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने कस्टमर को एक बेहतर सर्विस दे पाएं, और बेहतर सर्विस देने के लिए आपको एक बेहतर टेक्नीशियन बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच। जय हिंद।